नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम इन योर एंड्रॉयड मोबाइल। तो एंड्रॉयड मोबाइल चलाते समय आपको प्रॉब्लम हो रहा है कि आपके मोबाइल में जितनी भी सारे एप्लीकेशन है जो आपके इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है, उस एप्लीकेशन के आपको नोटिफिकेशन नहीं आ रहे हैं। तो ऐसे में अगर आपको कोई भी आपके लिए एप्लीकेशन इंपॉर्टेंट है और कोई भी एप्लीकेशन है जो आप बहुत ज़्यादा यूज़ करते हो लेकिन इस एप्लीकेशन से आपको नोटिफिकेशन नहीं आ रहे और आप इसका सोल्यूशन चाहते हो, तो आपको क्या करना है। जैसे कि एग्जांपल देखो, फेसबुक हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, व्हाट्सअप हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो एग्जांपल सभी एप्लीकेशन के लिए सेम सेटिंग आपको अप्लाई करना है। तो जो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है आपको इस एप्लीकेशन पे होल्ड करना है। होल्ड करने के बाद यहाँ पर आपको एप्लीकेशन इन्फो का ऑप्शन आएगा, इस पर टैप करना है। अब यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिल जाएगा। आप उस एप्लीकेशन के मेन सेटिंग में चले जाओगे, ऊपर की तरफ ही आपको नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर टैप कर लेना। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन के सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आके आपको चेक करना है कि आपका जो एप्लीकेशन है उसका नोटिफिकेशन इस तरीके से बंद तो नहीं है। अगर बंद रहेगा तो आपको चालू कर देना है, क्योंकि अगर ये बंद रहा तो आपको उस एप्लीकेशन से किसी भी चीज़ का नोटिफिकेशन नहीं आएगा। तो मेक श्योर आपका जो नोटिफिकेशन का सेटिंग है वो आपका इस तरीके से ऑन होना चाहिए। अगर आपका बंद है तो ये चालू होने के बाद भी आपको जो उस एप्लीकेशन है उस एप्लीकेशन का सारा नोटिफिकेशन का ऑप्शन ऑन होना चाहिए। तो जो भी आपका ऐसा एप्लीकेशन है, उस किसी भी एप्लीकेशन से आपको नोटिफिकेशन का प्रॉब्लम आ रहा है, नोटिफिकेशन आपको बराबर नहीं आ रहा है, तो आप उस एप्लीकेशन के सेटिंग में चले जाना। सेम अगर आपको क्रोम ब्राउजर का भी नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है तो आप क्रोम ब्राउजर के नोटिफिकेशन को चालू करना चाहते हो, क्रोम ब्राउजर पर होल्ड करना, उसके एप्लीकेशन इन्फो पे जाना, नोटिफिकेशन पे जाना और यहाँ पे जाके आपको देखना है कि आपका जो क्रोम ब्राउजर है उसका नोटिफिकेशन बंद तो नहीं है। अगर बंद है तो आपको चालू कर देना है। तो वापस आपको क्रोम ब्राउजर के सारे नोटिफिकेशन आना शुरू हो जाएंगे और इसके जो भी ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं सब ऑप्शन आपको ऑन कर देना है। साथ ही साथ आप एक और चीज कर सकते हो, आपके नोटिफिकेशन को मैनेज करना है तो आप अपने मोबाइल के सेटिंग में चले जाना। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पर देखो आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा नोटिफिकेशन सेंटर के नाम से, इस पर आपको टैप करना है। अब यहाँ पे आके भी आप अपने मोबाइल के सारे नोटिफिकेशन के सेटिंग को आप इजीली तरीके से मैनेज कर सकते हो। यहाँ पे आने के बाद तो आपको जो जो एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन चाहिए उसे आप ऑन कर देना यहाँ पे आके, और जो जो एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन आपको नहीं चाहिए उसे आप यहाँ पे आके इस तरीके से बंद कर देना। तो उस एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन आपको वो मोबाइल एप्लीकेशन नहीं भेजेगा। तो इस तरीके से भी आके आप अपना नोटिफिकेशन को यहाँ पे आके आप मैनेज कर सकते हो।